दोस्तों, ये शरबत वाला लड़का गोलगप्पे में किले डालकर चला जाता है और कहता है, आज देखता हूँ इसकी कैसे ज्यादा बिक्री होती है। तभी एक ग्राहक गोलगप्पे खाने को आता है और ये भाई उसे गोलगप्पे दे देता है और वह गोलगप्पे खाने लगता है। तभी वहां एक भिखारी आता है और कहता है, भाई मुझे कुछ खिला दो। तभी ये भाई उसे अपने गोलगप्पे दे देता है और भिखारी उन्हें मजे से खा रहा होता है। तभी वह उन कीलों को देख लेता है और गोलगप्पे वाले को बताता है। अब जो वीडियो में आगे होने वाला है देखकर मजा आएगा, लेकिन ये जानने से पहले वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये दोनों उसके पास जाकर कहता है, तूने मेरे गोलगप्पे में कील क्यों डाली? तभी शरबत वाला कहता है, अच्छा तो ये भिखारी दोनों के बीच लड़ाई करवाना है। तभी वो कहता है, जो कील मेरे गोलगप्पे में डाली थी वो तुम्हारे पास किया कर रही है और इसकी दोनों जमकर पिटाई करते हैं।